ये हमारे दोनों चोर लोग इधर दूसरे के खेत में आके चने चोरी कर रहे हैं खाने के लिए। खेत वाले को मालूम पड़ेगा तो बहुत मारेंगे। तो हम अभी जा रहे हैं शाहबाद के आगे थोड़े तंसनड़ी के गाँव को। वहाँ में आरती पे जाके ये सारे थैले वहाँ पे अनलोड करते हैं हम। तो अभी तो फिलहाल आ गए हैं खेत को, अभी गाड़ी लेके जाने वाले हैं। ये दोनों चना भिगो के खा रहे हैं। शाहबाद जाऊंगा तो आप लोग पूरा ब्लॉक तो हम तो फिलहाल चना खा रहे हैं, खाते निकलते हैं शाहबाद के बाय। तो ये गाइस आप लोग देख सकते हैं हम लोग अभी वहाँ से खेत से निकल गए हैं, अभी जा रहे हैं हाईवे आने के। तो अभी मैं और मेरा दोस्त तीनों मिलकर हम लोग यहाँ से निकल गए हैं, अभी जा रहे हैं अभी सीधा शाहबाद को। अभी आगे का नज़र आपको आगे जाके दिखाता हूँ। तो ये गाइस हम लोग फिलहाल तो अभी हाईवे पे आ गए हैं, जा रहे हैं हम अभी शाहबाद को। हाईवे पे हैं हम शाहबाद के। तो ये फ्रेंड्स हम अभी शाहबाद ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। इससे हमारे बात में हम यहाँ से नदी क्रॉस कर रहे हैं अभी। ये देखिए आप लोग नज़ारा देख ही सकते हैं, हम लोग अभी नदी क्रॉस कर रहे हैं। ये हमारा भाई है, मेरा छोटा भाई, उसने वीडियो बनाया है पर आड़ा टेढ़ा पकड़ लिया क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल ड्राइविंग कर रहा था, तो इसके लिए थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा हो गया है। हम लोग अभी शाहबाद ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं, यहाँ से अभी निकलते हैं। इस ब्रिज पे बहुत सारा झंप लग रहा था हमारे को क्योंकि नवा बनाया था, अभी बनाया है इस ब्रिज को। और हम अभी फ़िलहाल तो शाहबाद को आ गए हैं। यहाँ का रास्ता पूरा बहुत ख़राब था गाइस, पूरा झमझम था। वहाँ से निकल के हम अभी शाहबाद गेट क्रॉस कर दे यहाँ है, और क्रॉस करते ही हम लोग निकल जाते हैं तंसनड़ी को। अभी यहाँ से निकल रहे हैं हम, और यहाँ पर अभी फ़िलहाल तो पहुँच गए हम तंसनड़ी को। आकर के हम गाड़ी अच्छे से रिवर्स लगा देते हैं। मुझे फर्स्ट में अच्छे से रिवर्स नहीं बैठ रहा था क्योंकि पीछे का कुछ भी नहीं दिखा दे रहा था मेरे को, तो मैं अच्छे से रिवर्स मार लेता हूँ। मेरा भाई मेरे को रिवर्स गाइडिंग कर रहा था, तो रिवर्स अच्छे से मारता हूँ मैं, क्योंकि पीछे थोड़ा सा चढ़ान भी था तो थोड़ा सा मेरे को हल्लो लेना पड़ रहा था क्योंकि रिस्क नहीं ले सकते, फिर पीछे लग गई तो क्योंकि मेरी नवी ट्राली है तो हम अच्छे से फिर से आगे ले लेते हैं। आगे लेकर अच्छे से रिवर्स मारते हैं। आप लोग देख ही सकते होंगे गाइस। और इधर इसका तो कुछ अलग ही चल रहा है चाव चाव करने का। मेरा अभी एक छोटा फ्रेंड है वो उसका, तो हम यहाँ से हल्लो रिवर्स ले लेते हैं। रिवर्स ले रहे हैं हम, वो ऊपर से उतरता नहीं क्योंकि उसको उतरने नहीं आ रहा था क्योंकि वो थोड़ा मोटा सा है ना, इसलिए गाइस। और अभी रिवर्स भी मार दिया है। और इधर आके ही इन दोनों का कुछ अलग ही चल रहा था, चौ करने लगे दोनों के दोनों। साइकिल के लिए लड़ाई मार रहे थे, साइकिल चला रहे थे, किसकी थी किसकी नहीं कुछ भी पता नहीं था, बस वहाँ पे रखी थी। तो हम लोग बस मेरे फ्रेंड लोग मस्ती करने लगे वहाँ से मस्ती किस्ती करके इसको बिठा के छोड़ देते हैं। हम इधर पूछ गए हैं, अभी हम तीनों मिलके जा रहे हैं होटल को खाना खाने। बहुत भूख लगी है हम तीनों को। हाय फ्रेंड्स, हम लोग अभी इधर होटल में आ गए हैं और भजी और पूरी का ऑर्डर दे दिया है। ये दोनों पूरी खाने वाले हैं और मैं गरम भजी खाने वाला हूँ। हमारा पूरी भजी से पेट नहीं भरता तो हम आलू भात के देते हैं 3 प्लेट, आलू भात भी खाने लग जाते हैं। तो ये गाइस अभी हमारा खाना हो गया है, तो हम अभी जा रहे हैं फिर से हमारे ट्रैक्टर की तरफ। हे गाइस, हमारे आने तक उन्होंने ट्रैक्टर लगा के इधर साइड में लगा दिया, वहाँ से हमारी पहली जगह पर से हटा दिया है। तो अभी इधर खाली भी हो रहा है, इधर काम चल रहा है। उसके बाद हम लोग घर को चले जाएंगे। अभी खाली हो रहा है इधर, अभी गोदाम में माल खाली हो रहा है इधर। ये हम लाए सो हमारे पूरा 50 थैले इधर खाली कर रहे हैं। हे गाइस, अभी हमारे सारे थैले खाली कर दिए हैं, तो हम लोग अभी जा रहे हैं घर की तरफ। ओके बाय। हे गाइस, हम लोग अभी गाना सुनते हुए घर की तरफ जा रहे हैं। ये हमारा लड़का फ्रेंड गाना सुन रहा है फोन में। अभी हम लोग ट्राली पे आ गया हूँ मैं अकेले, क्योंकि मेरा छोटा सा भाई आया था मेरे साथ, तो उसने कहा कि मैं चलाऊंगा, तो इसके आगे उसको दे दिया हूँ मैं चलाने के लिए। अभी वो चला गया हूँ, मेरा भाई को गाड़ी चलाने दे दिया हूँ मैं। हे गाइस, हम अभी घर को आ गए हैं और हमारे फ्रेंड्स के साथ हम लोग पीछे जा रहे हैं घूमने। बाय।